नमस्कार, आप सभी को मेरे इस YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। कल 15 अगस्त है। हम सभी झंडा लहराएंगे। हर घर तिरंगा हमारी शान रहेगी। आप तिरंगा का देखिए, केसरिया बल भरने वाला सादा है सच्चाई, हरा रंग है हरी हमारी धरती की अंगड़ाई, कहता है यह चक्र हमारा कदम कभी न रुकेगा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, झंडा ऊंचा रहेगा। तो ये चक्र हमारा है जो कहता है कि कदम कभी हमारा नहीं रुकेगा, हम आगे की ओर बढ़ते जाएंगे, हम विकास के प्रगति पर आगे की ओर प्रगति करते जाएंगे और हमारा अपने देश की आन बान शान को बनाए रखेंगे। तो चलिए, जो हमारा ये चक्र कह रहा है कि हम आगे की ओर बढ़ते जाएंगे, हमें बीच में कहीं नहीं रुकना है। आप बच्चे टीजीटी की परीक्षा दे रहे हो या पीजीटी की परीक्षा दे रहे हो या किसी भी चीज़ की परीक्षा दे रहे हैं, तो आपको पूर्ण समर्पण भाव से आगे बढ़ना है, कहीं नहीं रुकना है, आगे बढ़ते जाना है। तो आज मैं आपको हुपिंग कफ जो डिजीज है, इंपॉर्टेंट है आपका, उस पर कुछ प्रश्न को पूछ रही हूँ। क्या है हुपिंग कफ? कफ किसको कहते हैं? खांसी को। हुपिंग मतलब हुप हुप की आवाज आ रही है ना, जिसको हम कुकर खांसी भी कहते हैं। कुकर किसको कहते हैं? आप जानते हो? कुकुर कहते नहीं? तुम कुकुर हो क्या? कुत्ते की तरफ करते हो, कुत्ते की तरह। जो कुत्ता जिस तरह से खांसता है, तो इसमें भी इसी तरह की खांसी होती है बच्चों को। तो आज मैं इसी टॉपिक पर आप लोगों से चर्चा कर रही हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एक निवेदन आपसे और है, वो ये कि आप लोग को जो मैंने ग्रुप में जोड़ा है टीजीटी या नेट करके, इसमें आप लोग गॉसिप बहुत करते हो, बहुत गपशप करते हो। और मैं बताना चाहती हूँ कि जो गॉसिप होता है धीमा मीठा जहर होता है। आपको पता नहीं चलेगा कि आप कितने समय आप उन गॉसिपिंग में बर्बाद कर रहे हैं, उन चैटिंग में कितना समय बर्बाद कर रहे हो, इसके आपको कोई अंदाज़ा नहीं है। और मैं आपको सही बताऊं, मुझे भी उससे बहुत तकलीफ़ होता है। तो प्लीज़ आप उस ग्रुप में केवल पढ़ाई का काम करें, फालतू का काम बिल्कुल नहीं करें। अगर फालतू का आप काम करते हैं, गॉसिप का काम करते हैं, तो आप उसकी अलग से बना लें अपना ग्रुप, अलग से आप व्हाट्सएप चैट करें, कोई मनाही नहीं है। लेकिन आप अगर उस ग्रुप में जा कर के गॉसिप करते हो, पढ़ाई के काम छोड़ करके अन्य कामों में व्यस्त रहते हो, तो मुझे देखने में तकलीफ़ होती है। मैं आपके साथ किस लिए जुड़ी हूँ? आपके कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए। जहाँ आपको परेशानी हो रही है, वहाँ पर उस परेशानी को दूर करने के लिए मैं बैठी हुई हूँ। लेकिन मुझे काम की बातें नहीं दिखाई पड़ती है, सार की बातें नहीं दिखाई पड़ती है, फालतू बातें दिखाई पड़ती है। तो मेरा आप लोगों से आज की जो मैं आज बोल रही हूँ, आपको बता रही हूँ, उससे मेरा निवेदन है आप लोगों से कि आप बच्चे उस ग्रुप में जा कर के चैटिंग नहीं करें, चैटिंग बिल्कुल ही नहीं करें। केवल पढ़ाई, जहाँ आप अटक रहे हैं उन बातों पर आप ध्यान दें। तो चलिए, आज मैं आपको MCQ ऑन हुपिंग कफ पर चर्चा कर रहे हैं, इसी से क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है आपका? काली खांसी है, इसको क्या कहते हैं? कुकर खांसी भी बोलते हैं, इसको काली खांसी भी बोलते हैं, है ना। हुपिंग कफ को क्या कहते हैं? काली खांसी भी कहा जाता है। तो आपको इसका कई नाम है हुपिंग कफ का। एक तो हुपिंग कफ है, दूसरा इसका नाम है कुकर खांसी, तीसरा नाम है इसका काली खांसी, और चौथा इसका नाम है 100 दिन वाली खांसी। 100 दिन वाली खांसी। आप लोग पूछे थे ना मुझसे कि मैडम मुझे डिजीज से संबंधित कुछ क्वेश्चंस करा दीजिएगा। मैं आपकी बातों को ही मान करके आपकी समस्याओं को समाधान करने के लिए मैं इस जगह पर खड़ी हूं और आपको बता रही हूं। तो चलिए, क्या है? काली खांसी है तीव्र संक्रामक रोग, असंक्रामक रोग, या उपरोक्त दोनों ही, या इनमें से कोई नहीं? क्या करेक्ट आंसर है? करेक्ट आंसर क्या है? काली खांसी है तीव्र संक्रामक रोग। तीव्र, बहुत तेजी से फैलता है। एक बच्चा को अगर फैलेगा तो देखो आसपास के उस बच्चे के संपर्क में जितने बच्चे होते हैं, सबको ये अपने चपेट में ले लेता है। तो क्या हुआ? ये तीव्र संक्रामक रोग है। असंक्रामक रोग मत कहना। असंक्रामक रोग किसको कहते हैं? जो नहीं फैलता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में। जैसे मुझे डायबिटीज़ है, तो हमारे साथ हमारे बच्चे रहेंगे, खेलेंगे, कूदेंगे, कुछ भी करेंगे,
तो उनको डायबिटीज नहीं होगा, क्योंकि ये असंक्रामक रोग है। लेकिन अगर किसी को whooping कफ हो गया है, किसी को पोलियो हो गया है, किसी को टिटनस हो गया है, तो ये सब क्या है, किस प्रकार का रोग है? जो तेजी से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैले, वो संक्रामक रोग कहलाता है। चलिए, तो आपको समझ गया है काली खांसी क्या है? तीव्र संक्रामक रोग है। दूसरा है काली खांसी को कहते हैं, क्या कहते हैं? कुकर खांसी, परटूसिस, जल संत्रास, केवल 1 और 2 ऑप्शन। एक नाम तो आपको बता दिए, काली खांसी को क्या कहते हैं? कुकर खांसी भी कहते हैं, 100 दिन वाली खांसी भी कहते हैं, whooping कफ भी कहते हैं, और एक इसका और नाम है, वो है परटूसिस। इसको क्या कहते हैं? परटूसिस भी कहते हैं काली खांसी को। ठीक है। अच्छा, तीसरा क्वेश्चन है, चीन में काली खांसी को कहा जाता है। चीन में, चाइना में काली खांसी को क्या कहा जाता है, ये बताओ। चाइना में काली खांसी को क्या कहा जाता है? काली खांसी क्या कहा जाता है? whooping कफ, परटूसिस, 100 दिन वाली खांसी, क्या कहते हैं बोलो? चीन में कहते हैं सौ दिन वाली खांसी। काली खांसी को चीन में 100 दिन वाली खांसी कहा जाता है। मतलब ये लंबा चलता है, तीव्र संक्रामक रोग होता है, बालकों में फैलता है, इसको कहते हैं हम क्या? 100 दिन वाली खांसी। ठीक है। चलो, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काली खांसी फैलाने वाले हैं, काली खांसी फैलाने वाले जो रोगाणु है वो कौन सा है? बॉर्डेटेला परट्यूसिस, बॉर्डेटेला परट्यूसिस या प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, या फैलाता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, क्या फैलाता है बताओ इन तीनों में से? परटूसिस फैलाता है, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स फैलाता है, या माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस फैलाता है? क्या फैलाता है? कौन फैलाता है? काली खांसी फैलाने वाले हैं बॉर्डेटेला परट्यूसिस और बॉर्डेटेला पैरापर्टूसिस भी काली खांसी को फैलाने वाला दूसरा जीवाणु है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काली खांसी के जीवाणु बालकों के शरीर में प्रवेश करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? काली खांसी के जो जीवाणु है या रोगाणु है, जैसे बॉर्डेटेला परट्यूसिस है या बॉर्डेटेला पैरापर्टूसिस है, वह बालकों के शरीर में प्रवेश करता है श्वसन मार्ग से। पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन है आपके पास, काली खांसी के जीवाणु बालकों के शरीर में प्रवेश करता है श्वसन मार्ग से, मूत्र मार्ग से, भोजन नली से, या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या करेक्ट आंसर है? करेक्ट आंसर क्या है? श्वसन मार्ग से, नाक से फैलता है, नाक से। श्वसन मार्ग जो भी है आपका, नाक के 2 छिद्र हैं, इसके बाद आपका क्या आता है? श्वास नली आती है, फेफड़े हैं, तो श्वसन मार्ग से फैलता है, याद रखना। whooping कफ कैसे फैलता है? श्वसन मार्ग से फैलता है। अच्छा, एक क्वेश्चन अगर ये आए कि काली खांसी ज़्यादातर होता है किसको? वयस्कों को,
वयस्कों को, वृद्धों को, छोटे बालकों को जिनकी उम्र 5 वर्ष से कम है, या सभी उम्र के लोगों में? कौन सबसे ज़्यादा सुटेबल आंसर है? काली खांसी ज़्यादातर होता है वयस्कों को, वृद्धों को, सभी उम्र के लोगों को, या छोटे बालकों में जिनकी उम्र 5 वर्ष से कम है। करेक्ट आंसर है जिनकी उम्र 5 वर्ष से कम है। खास करके छोटे बच्चों को काली खांसी होता है, होपिंग कफ होता है। इसमें लड़कियां, जो गर्ल चाइल्ड है, वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होती हैं। अगर ऑप्शन में भी रहे कि बालिका या लड़कियां जिसकी उम्र 6 माह से कम हो, तो ये भी एक ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर काली खांसी फैलने का लक्षण है, काली खांसी फैलने का लक्षण है, क्या है? बुखार होना, खांसी होना, नाक बहना, या उपरोक्त सभी? करेक्ट आंसर क्या है? जब भी काली खांसी फैलता है या किसी व्यक्ति को होता है तो पहला लक्षण क्या हो जाता है? बुखार हो जाता है, फिर खांसी होने लगता है, फिर नाक बहने लगता है। तो तीनों ही लक्षण काली खांसी से पीड़ित बालक को, बालिका में देखने को मिलता है। अच्छा, एक क्वेश्चन जो आप सबको मालूम है, बहुत ईजी है। काली खांसी से बचाव के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? इसका आंसर आप बताइएगा। कौन सा टीका लगाया जाता है? और काली खांसी से बचाव हेतु जो टीका लगाया जाता है, जिस टीके का नाम हमने अभी नहीं बताया है, उसके बीच में, 2 टीकों के बीच में अंतराल कितने दिनों का रखा जाता है, कितने महीनों का रखा जाता है, उसकी अवधि क्या होती है? इसका भी आंसर आप बताएंगे। काली खांसी से बचाव हेतु बालक को जो टीका दिया जाता है, उस 2 टीकों के बीच में कितना अंतराल रखा जाता है? और तीसरा, जो टीका बालक को लगाया जाता है काली खांसी से बचाव के लिए, क्या उसका प्रभाव जीवन पर्यंत रहता है, या 5 वर्ष तक रहता है, या किशोरावस्था तक रहता है, या जब तक लगाया जाता है उसी महीने तक रहता है? क्या करेक्ट आंसर है? ये करेक्ट आंसर आप मुझे बताइएगा। 2-3 क्वेश्चंस मैंने आपके लिए छोड़ा है, और फिर मैं अपने आज की जो मैंने डीपीटी के बारे में, हुपिंग कफ के बारे में बताया है, उस पर आप उन क्वेश्चंस को ध्यान से देखना, ध्यान से पढ़ना, और उससे संबंधित अगर कोई भी, किसी भी प्रकार की कोई समस्या आपको आ रही है तो मुझे ज़रूर बताना बेटा। मैं आपकी समस्याओं का समाधान करूंगी। और जो मैंने आपको बताया है, जो आपको मैंने आगाह कराया है कि आप जिस ग्रुप में आप मेरे साथ जुड़े हो, उसमें आप प्लीज़ गॉसिप नहीं करेंगे, चैटिंग नहीं करेंगे, ठीक है? आज मैं यहीं पर अपने वक्तव्य को समाप्त करती हूँ। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, अगले एपिसोड के साथ। तब तक दो जाने की इजाज़त। बाय बाय।